तो आज आप लोग देखिए, ये हर व्हाइट है एमजी ग्लोस्टर का। तो साइड में प्राइमर मारा हुआ है, तो इस दरवाजे को हम कंप्लीट करेंगे। पूरा प्रोसेस कलर का वजह आप लोगों को देखेंगे। सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, गान को ईयर प्रेशर कर लीजिए 30 से 40 में, ठीक है। फिर पीछे में जो है एक दाग है, देखना मिली में, यहाँ पे एक दाग है, इसको 2 बार घुमाएगा, ठीक है। देखिए पूरा पूरा खोल लीजिए, फिर इसको लॉक कर दीजिए 2 बार। 2 बार लॉक हो गया। अब इसको 2 बार खोलिए, 1 2 बार हो गया, बस इसको लॉक कर दीजिए। अभी जाएंगे कलर का प्रोसेस के लिए। तो सबसे बड़ी चीज है टैग टैप। देखिए टैग टैप से मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया। तो पूरा दरवाजा हम लोग कलर नहीं करेंगे, क्यों, जरूरत नहीं है। सबसे पहले हम लोग मारेंगे जहाँ पे प्राइमर है, देखिए जहाँ पे पाना है वहाँ पे मारेंगे हम लोग। तो अभी क्या करेंगे, इस जगह में थोड़ा सा मार देंगे। जो जो जगह पे चाहिए उस जगह पे आप लोग कलर कीजिए। देखिए तो अभी इस जगह में प्राइमर है। तो देखिए अच्छा से मार दिया हमने। अभी इसको ड्राई होने दीजिए। ड्राई होने के बाद फिर से हमने इसको 2 कोट मारेंगे और 1 कोट मारेंगे इस पे, ठीक है। तो पहले इसको ड्राई होने दीजिए, सूखने दीजिए। सूखने के बाद चाहे तो 8 कोट मारेंगे। तो प्लीज ड्राई होने दीजिए पहले। ठीक है, फर्स्ट कोट हो गया है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सेकेंड कोट में फाइनल कर देंगे इसको, ठीक है। तो सेकेंड कोट कैसे मारना है, सेम प्रेशर से मारिए। तो देखिए सेकेंड कोट फिर से यहाँ पे साइड से एक बार फुल कवर कर दीजिए। फिर क्या करेंगे, जहाँ पे प्राइमर किया है वहाँ पे हम लोग मेकअप कर देंगे। देखिए इस जगह में मेकअप कर दिया हमने। अभी पूरा दरवाजा में कलर हम लोगों को नहीं चाहिए, तो अभी सूखने दीजिए, ड्राई होने दीजिए। ड्राई होने के बाद देखता है क्या होगा। तो देखिए मेरा कलर सेम टू सेम है। आप लोग एक बार साइड से देख लीजिएगा। ओके ओके ओके। तो अभी सूखने दीजिए, ठीक है। सूखने के बाद फिर हम लोग दूसरा कोट मारेंगे। हर जगह में ठीक है। तो अभी हम लोग फाइनल मारेंगे। फाइनल क्या करेंगे, फाइनल थोड़ा डाबा के नहीं, तो राप मारने में हो जाएगा। देखिए फाइनल राप, ऐसा करके राप मारिए बस। तो मेरा फाइनल कोट कंप्लीट है। तो अभी क्या है, इसको सूखने दीजिए, ड्राई होने दीजिए। ड्राई होने के बाद हम लोग इसमें फाइनल क्लियर मारेंगे। तो प्लीज इसका सूखने दीजिए। तो ठीक ही है, हर जगह में चेक कर लीजिएगा एक बार आप लोग। जैसे कि मैं चेकिंग कर रहा हूँ अभी, इसमें कोई जगह में सूख नहीं गया तो सूखना नहीं चाहिए। तो अभी इसको ड्राई होने दीजिए। अभी चलिए इसका क्लियर कैसा प्रोसेस है वो देखते हैं आप लोगों के पास। तो क्लियर प्रोसेस देखेंगे अभी। तो ड्राई होने दीजिए। तो अभी देखिए फुल डोर को हम लोगों को क्लियर करना है। तो सबसे पहले हम लोग साइड में क्लियर मारेंगे, दोनों साइड में क्लियर हम लोग दबा के मारना पड़ेगा, ठीक है। दोनों साइड में क्लियर मारेंगे कंप्लीट। अभी मारेंगे मिडिल पोजीशन में। तो देखिए मिडिल पोजीशन का क्लियर। चलिए गान को एडजस्ट कर लेते हैं। हम लोग को लगता है गान एडजस्ट नहीं हुआ है, तो फिर से लॉक करके सेम पोजीशन में 2 पर पाएंगे। अभी क्लियर मारेंगे। अभी गान ठीक है, ठीक है। अभी गान ओके है। तो फास्ट कोट हो गया है। तो अभी इसको ड्राई होने दीजिए। 5 मिनट का बाद इसमें दूसरा कोट अप्लाई करेंगे हम लोग, 5 मिनट का बाद।
तो अभी मारेंगे हम लोग फाइनल कोट। तो 5 मिनट मेरा हो गया है। तो फाइनल कोट जो है वो दबा के मारना पड़ेगा आप लोग। तो अभी मारेंगे हम लोग दबा के। यार देखिए देखिए पूरा दबा के एकदम देख के मारना पड़ेगा क्लियर। एकदम ओके फाइनल एकदम क्लियर और कुछ नहीं करना पड़ेगा, एकदम नया जैसा हो गया है। तो इसको थोड़ा ड्राई होने दीजिए। अभी ड्राई होने के बाद फाइनल आप लोगों को दिखाएंगे। तो देखिए जैसे कि मैंने कलर किया ये एकदम नया जैसा। देखिए सेम प्रोसेस में आप लोग काम कीजिए तो आप लोगों का काम देखिए बहुत ही अच्छा बढ़िया होगा। तो देखिए दोनों साइड में तो देखा एकदम नया जैसा है, किसी को मालूम ही नहीं चलेगा गाड़ी काला हुआ है। तो प्लीज़ आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल पे लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। अगली बार हम दूसरा वीडियो लेके आएंगे।